आपके पास वीवो X200 है, X200 प्रो कोई भी फ़ोन है, तो यहाँ पे आप साउंड एंड वाइब्रेशन की सेटिंग कैसे कर सकते हैं फ़ोन में। तो इसके लिए आप सेटिंग पे जाएंगे, इस टाइप से ऑप्शन आएगा, स्क्रॉल कर लेंगे, साउंड एंड वाइब्रेशन पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले वाइब्रेशन की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे वाइब्रेशन मोड पे सिर्फ लगाना है, तो आप इसको क्लिक कर देंगे। तो हर एक चीज़ जैसे कि नोटिफिकेशन, रिंगटोन वगैरह सब वाइब्रेशन पे हो जाता है। साइलेंट मोड करेंगे तो साइलेंट पे हो जाएगा, रिंगटोन करेंगे तो रिंगटोन सारी एक्टिव हो जाएंगी। तो ये चीज़ हो गया। वाइब्रेशन की बात करते हैं, तो यहाँ पे रिंगटोन के वाइब्रेशन को यहाँ से बंद कर सकते हैं, और ये जो मिक्स होके इनकमिंग रिंगटोन के साथ वाइब्रेशन होती है उसको यहाँ से बंद कर सकते हैं। तो फिलहाल मैं ऑन कर दूँगी। और ये वॉल्यूम्स हैं, जैसे कि आपका मूवी वगैरह देखते हैं उसका वॉल्यूम, रिंगटोन जो आता है उसका वॉल्यूम, इसका नोटिफिकेशन का वॉल्यूम, अलार्म वॉल्यूम। तो ये आप अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पे आपको इसका ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो जो वॉल्यूम बटन है, इससे क्या चीज़ एडजस्ट होनी चाहिए, रिंगटोन या फिर मीडिया। मैं मीडिया रखूँगी, और इसके बाद यहाँ पे एक बार मैं बैक कर देती हूँ ताकि साउंड बंद हो जाए। इसके बाद यहाँ पे इस पे क्लिक करेंगे। तो वॉल्यूम से जब बटन दबाते हैं आप, तो यहाँ पे एडजस्टमेंट का ऑप्शन आ जाता है। जैसे कि आपने यहाँ पे वॉल्यूम दबाया, इस पे क्लिक करेंगे, तो ये पूरा यहाँ से भी आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं इसको यूज़ करके। ठीक है? इसको ऑन कर लेंगे, बैक कर लेंगे। इसके बाद मीडिया की बारी आ जाती है। मीडिया ऑन लॉक स्क्रीन आप ऑन रखेंगे, जैसे कि सॉन्ग वगैरह प्ले करते हैं तो लॉक स्क्रीन पे भी उसका प्ले पॉज का बटन देखने को मिलता है। इसको ऑन रखेंगे और इसको भी ऑन रखेंगे, बैक कर लेंगे। डू नॉट डिस्टर्ब की फुल सेटिंग अलग से देख लेंगे। रिंगटोन यहाँ से चेंज होता है, नोटिफिकेशन रिंगटोन यहाँ से, और अलार्म रिंगटोन यहाँ से चेंज कर सकते हैं। अब मेन बारी आती है साउंड्स की, जो आपके फ़ोन में बजते हैं अलग अलग चीज़ों के लिए। जैसे कि नंबर डायल करने के लिए साउंड यहाँ पे बजता है, तो इसको बंद कर लेंगे। स्क्रीन लॉक अनलॉक करते हैं बार बार बटन दबा के, तो यहाँ पे ऑन होने का साउंड, ऑफ होने का साउंड, स्क्रीन लॉक अनलॉक, उसका साउंड यहाँ से बंद कर सकते हैं। चार्जिंग लगाते हैं तो उसका साउंड यहाँ पे मैं ऑन करके रखूँगी ताकि कनेक्टिविटी का पता लगता रहे। टच का साउंड यहाँ से मैं टर्न ऑफ कर दूँगी, टच करने पे साउंड नहीं आएगा। स्क्रीन कैप्चर टोन, स्क्रीनशॉट लेते हैं उसका साउंड मैं यहाँ से बंद कर दूँगी। और ये थर्ड पार्टी आंसर एंड हैंग अप, ये ऑप्शन इसलिए होता है कि जैसे कि आप किसी को कॉल करते हैं तो वो आपका फ़ोन उठाता है तो वाइब्रेशन होगा, अगर कॉल काटता है तो वाइब्रेशन होगा। इसको ऑन करके रखेंगे। टच का वाइब्रेशन यहाँ पे मैं ऑन कर दूँगी, तो किसी भी चीज़ को टच करूँगी या टाइप करूँगी तो उसका वाइब्रेशन होगा, चाहे कीबोर्ड हो, चाहे डायलिंग हो। ठीक है? और ये साउंड क्वालिटी एंड इफ़ेक्ट, इसकी वीडियो आप अलग से देख लेंगे, फुल वीडियो। बाकी इस टाइप से आप यहाँ पे इसको यूज़ कर सकते हैं। आई होप ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।